President of India, Her Excellency the Governor of Uttarakhand, Shri Bansidhar Bharat, Cabinet Minister of the State of Uttarakhand, distinguished visitors, and fellow citizens around the world. It is a significant honor and a great pleasure for me to welcome you all to this, the second B.G. Pandey Memorial Lecture. With your permission, I shall take a few minutes of your time to deliver my own personal tribute to the man we are remembering here today. Bharat Pandey, born in 1917, was the first student from Government Intermediate College of Almora and the first individual from what is now Uttarakhand to pass into the Indian Civil Service after graduating from both Allahabad and Cambridge University. He held many important positions in both Bihar, his father, and Delhi, culminating in his appointment as Cabinet Secretary and Head of the Civil Services in November 1972. He is so far the longest serving incumbent in that post, a distinction that will probably last a very long time if one excludes the more modern and, in my view, unfortunate fashion of service extensions to political patronage. He then went on to serve as Governor in both Punjab and Bengal, the first Uttarakhandi to be a governor. All this service to his beloved India was recognized by the award of the Padma Vibhushan in 2000. As a small aside, I draw your attention to a story he once told me, and I'm afraid I don't remember all the details, but it was to the effect that while he was holding a post in the rank of Secretary to the Government of India in Delhi, the Prime Minister, Mrs. Indira Gandhi, asked him if he would consent to a de facto demotion to return to Bihar to deal with the famine there in 1967. He consented, went back to his state, assisted in the resolution of the problem, and returned to Delhi to take up his earlier post. To coin a phrase, those were the days and those were the men who made India. Quite apart from these external features of his life, the truly exceptional elements that went to make up the B.G. Pandey I knew were his erudition, his grounding in the culture, literature and scripture of his land while being completely at ease with the larger world around him, and above all, his complete integrity spanning every facet of his being, an attribute which is now most regrettably, in very short supply. He came back to his home in Champaran in 1984 and devoted himself to serving as chairman of the Uttarakhand Seva Nidhi and its offshoot, the Paryavaran Sansthan. The last 25 years of his life were a model of complete simplicity and extraordinary courage, which he displayed while dealing with the considerable physical challenges he faced and the untimely devastating partner with his extraordinary lifelong companion, Jimnaji. I will close by saying that I consider myself privileged to have known and worked alongside B.G. Pandey. May I now request Her Excellency the Governor to address us all. His Excellency the Vice President of India and Chief Guest of today's function, Sri Hamid Ansari Ji, Mantri Ji, Chairman of Uttarakhand Seva Nidhi Paryavaran Shiksha Sansthan, and my former colleague in the Government of India, Sri Arun Singh, members of the governing body, I think Sri Suman Dubey, Dr. H.C. Pathak, Dr. B.K. Joshi, and Manini Chatterjee,
Secretary of USNPSS, Sri Lalit Pandey, Sri Arvind Pandey and Srimati Mridal Pandey, distinguished guests, representatives of the media, ladies and gentlemen, bhai aur behna. My warm greetings to each one of you on this occasion of the second B.D. Pandey Memorial Lecture. We are privileged to have with us today here His Excellency Sri M. Hamid Ansari, a writer, scholar, former Vice Chancellor, a distinguished diplomat, and above all, an excellent human being, to deliver this lecture. He brings with him a wealth of experience, having handled a wide and impressive range of assignments in a career spanning over 45 years. It is a pleasure and an honor for me to welcome you, Vice President Sir, to this beautiful state of Uttarakhand. On this occasion, I would also pay my tributes to the late Padma Bhushan B.D. Pandey, ICS, who was Cabinet Secretary, Governor of West Bengal and Punjab, and has distinguished himself as one of the great administrators of India. After a distinguished civil service career of almost 5 decades, he founded the Uttarakhand Seva Nidhi Paryavaran Shiksha Sanstan, serving the people for another 2 decades or more as its chairman. This organization has since its inception contributed to environmental education in schools and carrying it to rural communities in the hill districts of our state. Nature has bestowed Uttarakhand with beautiful mountains, forests, rivers and lakes, and a variety of birds and animals. It abounds in rich traditional knowledge and wisdom in the conservation of nature and its resources. Religious beliefs, culture and folklore have together taught our people to treat nature and the environment as sacred. Conservation and protection of the environment have therefore been a part and parcel of the local ethos and mindset. Uttarakhand's quality of life, as well as the level of public awareness, is at par with or even higher than any state in the country, though glaring disparities between the hills and the plains, the rich and the poor, persist. The young state has been able to achieve an economic growth rate of about 9% in the first decade of its existence. Perhaps its smaller base, as we were discussing earlier, sir, has helped in its faster growth. But the Himalayas, being geologically young mountains, are fragile and prone to shifts in pressures causing natural disasters. As the size of the economy grows and populations shift, will we be able to sustain this fragile environment? That is the big question before us today. The second issue which I would like to flag concerns the saving of our biodiversity, which is a big asset and fundamental to long-term growth. Unsustainable human activities are causing loss of precious biodiversity at a rate many times higher than the natural rate of extinction of species. There is therefore a compelling need to work towards conservation of the Himalayan diversity and mobilize individual and collective efforts to stop the wave of its extinction. Against the backdrop of climate change, environmental degradation, and the crippling extremes of wealth and poverty in Uttarakhand, there is now a felt need for a transformation from a craze for unfettered consumerism to a culture of sustainability. Women are particularly vulnerable to ecological and environmental damage, as this adversely impacts the conditions of their livelihoods and workload. Given that women have such high stakes in protecting their environment, which provides the essentials of food, fuel, fodder and water, it makes no sense that development plans
allow them little or no voice in shaping policies for their own welfare, forcing them into positions of participatory exclusion. It is gratifying to note that this concept is gaining momentum in large parts of the state through the efforts of civil society and voluntary organizations such as the Uttarakhand Seva Nidhi Paryavaran Shiksha Sanstan, which I understand has taken up innovative programs involving rural communities. The organization's initiatives in providing economic, social and environmental inputs to ensure a smooth transition to sustainable development are indeed praiseworthy. By emphasizing the linkages between sustainable development objectives, education, institutional capacity building, participation of women, and application of indigenous knowledge, it has created an environment for their acceptance. Among other things, I have noted with great interest the USNPS's initiative of establishing the Uttarakhand Mahila Parishad, with its activities for training village women on their rights, issues relating to panchayats, manrega, health, and their own leadership development. I hope that through consultation with the stakeholders, Uttarakhand Seva Nidhi Paryavaran Shiksha Sanstan will continue to further respond to the challenges facing our rural communities, particularly in the hilly regions of the state. With these words, I once again extend my good wishes to each one of you involved in this great enterprise of our common survival. Every success. Thank you. Jai Hind. Margaret Alwa ji, Vanshidhar Bharat ji, Arun Singh ji, Lit Pandey ji, बहुत से पुराने दोस्त जो मेरे सामने बैठे हैं, देवियों सज्जन, सरकारी हिसाब से मैं पहली बार उत्तराखंड आया, मगर आने से पहले और एक नागरिक के तौर पे ये तो मुझे मालूम था कि जब से ये राज बना है विकास की रफ्तार बदल गई है और तेज हो गई। आमतौर से जब बात होती है विकास की तो लोग सरकार और सरकारी आंखों की बात करते हैं, मगर सच बात यह है कि वो सरकारी आंकड़े तो सब अपनी जगह पर ठीक है, मगर विकास का मतलब है जनता का उसमें शरीक होना, वही असली विकास है। वही विकास ऐसा है जो कि सिर्फ एक दिन, दो दिन, दस दिन के लिए नहीं होता है, बल्कि एक दरिया की तरह चलता रहता है। और जनता का विकास में भागीदार होना, उसके लिए जरूरत यह है कि पब्लिक में इसका ख्याल आए, हर बड़ा या बच्चा इसको समझे कि उसको भी कुछ करना है। बहुत समय हुए किसी और देश के एक नेता ने पब्लिक से, अपनी पब्लिक से एक सवाल पूछा। सवाल था, ये मत पूछो कि सरकार तुम्हें क्या देती है, दे सकती है, ये पूछो कि तुम देश के लिए क्या कर सकते हो। और ये सवाल सिर्फ एक देश के लिए नहीं, ये हर समाज के लिए है, हर देश के लिए। तो अगर पौधे से शुरू करते हैं तो दर्द ठीक बड़ा होता है, और पब्लिक की संस्थाएं जब बनती हैं, जैसे कि आपकी संस्था है,
इसमें तीन शब्द हैं और तीनों अपना वजन रखते हैं, सेवा, शिक्षा, पर्यावरण। और अगर इस पे सोचा जाए तो आप सिर्फ इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि तीनों के बगैर समाज की गाड़ी आगे नहीं बढ़ सकती है। और अगर सिर्फ एक को लेके हम उछल जाएं तो गाड़ी थोड़ी दूर जाके रुक जाती है। तीनों को मिलाना और पब्लिक में ये एहसास पैदा करना कि तीनों साथ ही चल सकते हैं। देखिए आजकल दुनिया में बहुत चर्चा हो रहा है पर्यावरण का, मगर अगर पर्यावरण का असली मतलब समझना है तो किसी ऐसी जगह आना होगा। हम लोग जो, मैं यूपी का हूँ, दिल्ली में रहता हूँ, हम लोगों को रोज के उसमें अंदाज नहीं होता है पर्यावरण का, एनवायरनमेंट का। मगर आपके यहाँ आप इसको रोज देखते हैं और रोज इसमें अगर तब्दीली आती है तो वो भी आप समझते हैं। तो अगर पर्यावरण को बचाना है, ठीक करना है, तो वो काम जो है वो पहाड़ी इलाकों से शुरू होता है और समुद्र के किनारे जो इलाके हैं देश के वहां से शुरू होता है। अगर ये दो हिस्से हमने ठीक कर लिए तो बाकी धीरे धीरे सब ठीक हो जाता है। तो पर्यावरण की बात करना एक चीज है, दुनिया में इसका बहुत चर्चा हो रहा है, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, प्रेसिडेंट जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, बड़े बड़े प्रोफेसर जाते हैं, मगर वहां जो फैसले होते हैं और सोच समझ के होते हैं उसको यहां जमीन पे लाके जो नतीजा निकलना है वो यहां जमीन पे निकलेगा, कॉन्फ्रेंस की कमिटी रूम में नहीं निकलेगा। इसके लिए पब्लिक को उसमें उलझाना बहुत जरूरी हो जाता है। और पब्लिक को उलझाने का मतलब यह है कि जब तक के पर्यावरण की शिक्षा स्कूल के बच्चे से नहीं शुरू होती, वो बड़ों को नहीं सिखाई जा सकती, वो तो फिर एक रस्म हो जाती है कि हम जाएंगे कहेंगे हाँ पर्यावरण ठीक करना चाहिए। मगर मैंने सुना था, देखा नहीं, मगर कोई वजह नहीं है कि मैं उस पर शुभ करूं, कि कश्मीर में पहाड़ी अगर दरख्त काटता है तो वहीं पे एक पौधा उसी वक्त लगाता है। और मुझे पूरा यकीन है कि सिर्फ ये कश्मीर की बात नहीं है, हर पहाड़ी इलाके में अगर आप दरख्त काटते हैं तो दरख्त की जगह दूसरा दरख्त लगाते हैं और 5-10 साल में वो दरख्त दोबारा बड़ा हो जाता है। तो ये शिक्षा जो है ये स्कूल से भी पहले शुरू होती है, ये परिवार में शुरू होती है, माँ बच्चे को सिखाती है, बाप बेटे को सिखाता है, इसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो पर्यावरण और शिक्षा दोनों जुड़े हुए हैं, ये एक लेवल पे। दूसरे लेवल पे आजकल अपने समाज में शिक्षा की बात बहुत हो रही है और ये लाजमी चीज है कि शिक्षा की बात हो, इसलिए कि जनसंख्या बढ़ रही है, अपना देश नौजवानों का देश, और आगे की दुनिया में यही एक चीज है जो दूसरों के मुकाबले में हमको आगे बढ़ाने और आगे रहने में मदद करेगी। यूरोप की आबादी अब बुड्ढों की आबादी होगी, यही चीज अफ्रीका की आबादी के साथ भी हो रहा है। चीन जो है उसने बहुत तरक्की की है, वो सब जानते हैं, वो सब मानते हैं कि बहुत तरक्की की है, वहां भी आबादी जो है वो अब
जवानी से बुढ़ापे की तरफ जा रही है। सिर्फ अपना देश एक ऐसा है बड़े देशों में जहां के आबादी जवानों की है, और इसका मतलब यह है कि अगले 20, 30, 40 साल में अपने आबादी का वो हिस्सा जो काम करेगा वो हमारे यहां सबसे ऊपर रहेगा। तो अगर ये है तो हमको अगले 20, 30 साल की तैयारी करनी होगी। बड़े बड़े विद्वान मानते हैं कि 2040 में 2050 में हिंदुस्तान की इकोनॉमी दुनिया में दूसरे नंबर पर होगी, चीन के बाद अमेरिका से ऊपर। वो ये भी मानते हैं कि जितने पढ़े लिखे लोग हिंदुस्तान में होंगे वो बहुत कम देशों में होंगे, जितने इंजीनियर डॉक्टर टेक्नीशियंस आईटी के लोग हमारे देश में होंगे, और वो सब जो है वो देश के विकास के लिए बहुत जरूरी है। मगर सवाल जो है हमारे सामने, जो पब्लिक के सामने है, सरकार के सामने है, संसद के सामने है, समाज के सामने है, कि हम उसकी तैयारी कैसे कर रहे हैं। पिछले महीनों में, पिछले सालों में इसकी बहुत चर्चा हुई। सरकार ने एक बहुत बड़ा कमीशन बनाया, नॉलेज कमीशन, उसने बहुत सोच समझ के आगे क्या नक्शा खींचा, और उसके बाद सरकार की नीति में ये तमाम चीजें ले ली गई, चाहे वो नई यूनिवर्सिटी खोलना हो, चाहे नए आईआईटी खोलना हो, चाहे सर्व शिक्षा अभियान। मगर जैसे के पेड़ पौधे से चलता है, शुरू वहां से होता है, उसी तरह से शिक्षा के मामले में यह फैसला करना तो बहुत आसान है कि हम आईआईटी खोलेंगे, यह फैसला करना आसान है कि हम यूनिवर्सिटीज खोलेंगे। मगर इस वक्त हमारे सामने जो समस्या है वो ये है कि कल परसों दिल्ली में कोई बता रहा था मुझे, आईआईटी के लिए टीचर्स नहीं मिल रहे, यूनिवर्सिटीज के लिए टीचर्स नहीं मिल रहे। एक और चीज हो रही है और वो चिंताजनक है। चंद महीने पहले मैं दिल्ली आईआईटी के कॉन्वोकेशन में गया था और वहां मैंने कुछ आंकड़े देखे तो एक नई चीज उभर के आई। आईआईटी का नाम सिर्फ अपने देश में नहीं है, सारी दुनिया में आईआईटी से जो पास करके निकलता है, मगर पहली डिग्री लेने के बाद कितने आईआईटी के ग्रेजुएट दूसरी डिग्री लेने के लिए आईआईटी में रहते हैं, उन आंकड़ों को कभी आप देखिए तो आपके सामने दूसरी तस्वीर आती है। दूसरी इंजीनियरिंग कॉलेजेस से लोग बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की डिग्री लेके आईआईटी में दाखिला लेते हैं, वहां से एमटेक करने के लिए या पीएचडी करने के लिए। मगर आईआईटीज में जो लोग पीएचडी करते हैं या एमटेक करते हैं उसमें आईआईटी के ग्रेजुएट्स नहीं होते। इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि जो जिसको हम सबसे ज्यादा होशियार समझते हैं वो खुद वहां रहने के लिए तैयार नहीं है, वो आईआईटी में पढ़ाने के लिए तैयार नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आईआईटी में जो लोग पढ़ाते हैं वो काबिल नहीं है, बहुत काबिल लोग हैं, बहुत ज्यादा काबिल लोग, मगर एक पीढ़ी में काबिलियत खत्म नहीं होनी चाहिए। अगली पीढ़ी के लिए आज जो प्रोफेसर है वो बहुत काबिल है, उसका दुनिया में नाम है, मगर 5 साल 10 साल 15 साल बाद वो इस उम्र पर पहुंचेगा कि वो रिटायर हो जाए, बावजूद इसके कि सरकार ने फैसला किया है कि
यूनिवर्सिटी टीचर्स के लिए रिटायरमेंट की एज बढ़ा दी जाए, सही फैसला है। तो जो दूसरी पीढ़ी है उसकी तैयारी भी तो करना है, वो तैयारी नहीं हो रही है, ठीक है। तो ये एक सोचने की चीज है शिक्षा के मामले में कि हमने अगर बिल्डिंग ऊपर से बनानी शुरू की तो बिल्डिंग नहीं बनेगी। सर्व शिक्षा अभियान बहुत बड़ा कदम है जो कि हम लोगों ने लिया, मगर अब मुझे हर जगह का नहीं मालूम है, मुझे उत्तराखंड का नहीं मालूम है, मगर जो आंकड़े मैंने देखे हैं और जो मैं अखबार में पढ़ता हूं उसमें मुझे एक अंतर नजर आता है। स्कूल खुल दिए गए, टीचर अपॉइंट कर दिए गए, बच्चों का नाम भी खाते पे चढ़ गया, मगर क्या वाकई में 100% स्कूलों में पढ़ाई हो रही है कि नहीं हो रही? मेरे एक नौजवान मित्र हैं, वो अलीगढ़ के रहने वाले हैं, मुझे थोड़ा बहुत योगा का ज्ञान देने की कोशिश करते हैं, तो हफ्ते दो हफ्ते में एक बार आ जाते हैं। तो मैंने एक दिन उनसे पूछा कि भाई बताओ तुम्हारे शहर का क्या हाल है, तो कहने लगे साहब आजकल टीचर की नौकरी बहुत अच्छी हो गई है। मैंने कहा वो कैसे, टीचर की नौकरी तो थी हमेशा से अच्छी थी। कहने लगे नहीं, अब सरकार बहुत टीचर भर्ती कर रही है, 20,000 तनखा दी, इसलिए कि नए स्कूल खुल रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, खुश होना चाहिए। कहना नहीं, पूरी कहानी सुन लीजिए कि जब आप भर्ती हो गए तो उसके बाद जरूरी नहीं है कि आप रोज स्कूल जाएंगे। इंस्पेक्टर को खुश रखिए, इंस्पेक्शन के बाद हाजिर हो जाइए, उसके बाद अपनी दुकान चलाइए, खेती कीजिए या और भी जो आपके मन में आए। चलिए अगर आप सुखी हैं उस तरह से तो ठीक है, मगर उन बेचारे बच्चों का क्या होता है जिनको के मां बाप भेजते हैं या उसी से जुड़ी हुई एक दूसरी स्कीम जो कि बहुत अच्छी स्कीम, दिन का खाना बच्चों को देना। बहुत शिकायतें सुने आपने, कुछ सही हैं कुछ जरा बाहर चलाते हैं, मगर मैं एक गांव में गया मध्य प्रदेश में, वहां मैंने एक चीज देखी जो जिससे कि बात मेरी समझ में आई। उन्होंने ये मिड डे मील स्कीम जो थी उसका इंतजाम उन माओ के सुपुर्द कर दिया था जिनके बेटे बेटियां स्कूल में पढ़ते, तो वो बात कुछ समझ में आई, इसलिए कि कोई माँ अपने बच्चे को खराब खाना नहीं खिलाए, कम खिला सकती है अगर ज्यादा नहीं है, मगर खराब खाना नहीं खिला सकती। तो मैं आपको ये मिसाल इसलिए दे रहा हूं कि जब तक के समाज इन तमाम स्कीमों के साथ नहीं जुड़ेगा ये स्कीमें पूरी तरह से नहीं चल सकती। सरकार अपनी पूरी कोशिश कर ले, सरकारी अफसर सरकारी मंत्री अपनी पूरी कोशिश कर ले, मगर जब तक के जनता का उसमें पूरा सहयोग नहीं है ये स्कीमें नहीं चल सकती। मैं अपनी दूसरी बात कहता हूं, समाज में सब है,
हम लोग अक्सर भूल जाते हैं कि 50% महिलाएं, जब तक के उनको उनका पूरा हिस्सा नहीं मिलेगा, और ये सिर्फ कानून की बात नहीं है, ये उसके आगे जाने की बात है, जब तक महिलाएं पूरी तरह से विकास के तमाम कामों में नहीं शरीक होंगी, वो काम अधूरा रहेगा। और उसकी दो वजह है। पहली चीज तो यह है कि आधी आबादी को आप पीछे नहीं छोड़ सकते, और ना आप आधी आबादी से काम न लेने का वो कर लेंगे, इसलिए कि फिर आपका काम आधा आधा होगा, तीन चौथाई होगा, पूरा नहीं होगा। मगर दूसरी चीज यह है कि स्कूल से शुरू होके जब तक कि बच्चियों को पढ़ाया लिखाया नहीं जाएगा, वही बच्चियां बड़े होकर बाएं बनेंगे, तो वो अपने बच्चों को कैसे ठीक ठाक से पढ़ाएं लिखाएंगे। तो इसमें हमको देखिए, हमारे समाज में बड़ी अच्छी बातें हैं, कुछ बुरी बातें, और जब तक हम दोनों को नहीं समझेंगे और सच्चे दिल से ये मानेंगे कि जो खराबियां हैं उनको ठीक करना है, जो अच्छाइयां हैं उनको खिड़की के बाहर नहीं फेंकना है। ये भी एक बीमारी चली है कि अच्छाइयों को सिर्फ ये कि पुरानी है इसलिए बाहर फेंक दो, वो नहीं करना है, मगर जो बुराइयां हैं उनको ठीक करना है। हमारे समाज में बहुत बुराइयां हैं, हम सब जानते हैं, उनका ज्यादा उस पर कमेंट्री करने की जरूरत नहीं है, मगर वो बुराइयां भी सरकारी कानून से नहीं खत्म होती है। कानून तो बहुत है हमारे पास, कानून की जितने कानून अपने देश में बने हैं दुनिया में कहीं नहीं बने, और जितने अच्छे कानून कागज पे हमारे देश में बने हैं कहीं नहीं बने होंगे शायद। मगर कानूनों को प्रैक्टिकल बनाना, इस मामले में हम दूसरों के पीछे रह जाते हैं। तो दूसरी चीज जो है वो ये है कि महिलाओं को पूरी तरह से विकास के हर काम में जोड़ना है, और सिर्फ विकास के हर काम में, समाज के हर काम में, राजनीति में भी जोड़ना है, सोशल वर्क में भी जोड़ना है, पढ़ाई लिखाई के काम में भी जोड़ना है, हर काम में जोड़ना है। इसमें काफी प्रोग्रेस हुई है, लोगों की समझ में बात आ रही है, बीच बीच में रोड़े भी हैं, कठिनाइयां भी हैं। मेरी तीसरी चीज जो है वो ये है कि हम अपना समाज जो है वो एक दुनिया में एक अजूबा समाज है। कितनी भाषाएं हैं, कितने धर्म हैं, तरह तरह के लोग हैं, और हमारे पुरखों ने जो फैसले किए, जिस तरह का देश बनाया, वो सही फैसले किए। यूरोप की एक बहुत बड़ी नेता आई थी दिल्ली पिछले साल, उन्होंने मुझसे एक सवाल पूछा, इन्हें हमको बड़ा ताज्जुब होता है कि हिंदुस्तान कैसे चलता है, आपके यहाँ इतने तरह तरह की चीजें, पूरा पश्चिम उत्तर रख। तो मैंने कहा नहीं, बड़ा आसान है। तो कहने नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये आसान तो हो ही नहीं सकता। तो मैंने कहा नहीं, सच बात है कि आसान है। वो मेरा मुंह देखे कहने नहीं, आप मजाक कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं, मजाक नहीं कर रहा हूँ, हम कहने कैसे करते हैं। मैंने कहा हम एक सर्कल बनाते हैं, दायरा बनाते हैं, जिसको इतना बड़ा रखते हैं कि उसमें सब आ जाते हैं। अगर हम छोटा सर्कल बनाते हैं तो कुछ आते हैं, कुछ पीछे रह जाते हैं, बाहर रह जाते हैं, और फिर गड़बड़ शुरू हो जाती है। तो दूसरे देशों में ये बात अब लोगों की समझ में आ रही है कि अगर समाज के किसी हिस्से को किसी वजह से
आप अलग करेंगे तो आपके लिए कठिनाइयां पैदा होंगी, और अगर आप सबको अपने सर्कल में ले लेंगे तो हो सकता है कि रफ्तार आपकी थोड़ी देरी हो, मदिन हो, मगर सब आपके साथ चलेंगे और वो बहुत बड़ी चीज है। मेरी आखिरी बात जो है और वो भी आपके संस्था के नाम में, वो सेवा से जुड़ी है। हमारी परंपरा में सेवा की बहुत ऊंची जगह है। हर धर्म में ये कहा गया है कि आप समाज की सेवा कीजिए और समाज की सेवा में हिस्सा लीजिए, और देश के हर गांव में आप चले जाइए और आपको इसका सबूत मिल जाए। मगर जब आप गांव से हट के शहरों में जाते हैं और छोटे शहरों से हट के बड़े शहरों में जाते हैं तो वहां कहीं रास्ते में लोग इस सबक को भूल जाते हैं। तो छोटी छोटी संस्थाएं तो हर जगह हैं, मगर बड़े शहरों में अगर आप संस्थाएं तलाश कीजिए सेवा की तो आपको आमतौर पर, हो सकता है मैं नहीं जानता हूं, आप किसी मंदिर में चले जाइए, किसी मस्जिद में चले जाइए, किसी गुरुद्वारे में चले जाइए, किसी गिरजा में चले जाइए, वहां आपको सेवा जीती जागती सामने साल के हर दिन मिलेगी। मगर इन इबादत गाहों के बाहर थोड़ा तलाश करना पड़ता है। तो मैं ये नहीं कहना चाहता हूं कि सेवा सिर्फ धार्मिक जगहों पर हो सकती है। धार्मिक जगहों पर जो सेवा हो रही है वो आज से नहीं, हजारों साल से हो रही है और बहुत अच्छी हो रही है और चल रही है। मैं बहुत साल हुए जब ईरान में राजदूत था, 1991 की लड़ाई हुई थी इराक की, और हम लोगों को चिंता ये थी कि वहां जो हिंदुस्तानी वर्कर्स हैं उनका क्या होगा, कैसे निकाला जाएगा। तो निकालने के दो रास्ते थे, एक ये था कि वो इराक से पश्चिम जाएं और जॉर्डन में सरकार ने इंतजाम किया था उनको हवाई जहाज से वापस लाने का। दूसरा रास्ता ये था कि वो इराक से बॉर्डर क्रॉस करके ईरान में आए और ईरान से आ गए। तो एक दिन सुबह हमको खबर लगी कि साहब 300-350 हिंदुस्तानी वर्कर इराक से ईरान में आ गए, और अब पता नहीं उनका क्या होगा। तो तेहरान शहर में दो पुराने गुरुद्वारे, पुराने हैं, तो उनसे हमने बात की। उन्होंने कहा आप चिंता मत कीजिए, 300 आदमियों को खिलाने की जिम्मेदारी हमारी। तो हफ्ता 10 दिन वो लोग रहे जब तक कि हवाई जहाज का इंतजाम हुआ, वो सब देश वापस आ गए। मगर वो 300 आदमियों को भारत सरकार की एम्बेसी नहीं खिला सकती थी, उसके पास ना आदमी थे, ना खाना पकाने के बर्तन थे, कुछ नहीं थे, ना सरकार में उस जमाने में ये सकत थी कि सबको किसी सराय में किसी होटल में ठहरा दे। मगर पब्लिक ने मदद की
गुरुद्वारों में मदद की, सबने लंगर में खाना खाया, किसी ने शिकायत नहीं। तो इस तरह की समाज की सेवा जो है वो अपने यहां रोज हो रही है, मगर जरूरत जो है वो ये है कि इस सेवा को जरा आगे बढ़ाना है। आपकी संस्था उस पर काम कर रही है, बालवाड़ी है आपके यहां, महिलाओं के लिए आपने ग्रुप्स बना रखे हैं, और मुझे उम्मीद ये है कि ये चीज सिर्फ एक शहर में होके ना रह जाए। स्वर्गीय विजय पांडे जी सरकार के बहुत बड़े अफसर थे, बहुत काम किया उन्होंने, मगर जैसा कि अरुण सिंह जी ने कहा कि वो काम जो उन्होंने 40-50 साल तक सरकारी ओहदों पर किया वो एक तरफ, और जो आखिरी 20 साल उन्होंने यहां आके काम किया वो दूसरी तरफ। मैं नहीं कह सकता, मगर आप लोग ये कह सकते हैं कि अगर दोनों को तराजू में तौला जाए तो बराबर होंगे, कमोबेश होंगे, मगर ये नहीं होगा कि तराजू एक ही तरफ बैठेगा। तो ऐसे लोगों की और जरूरत है, एक दो की नहीं, 10-20-50 हजार की जरूरत है, जो के छोटी छोटी जगहों में जाके, गांव में जाके, कस्बों में जाके, शहरों में जाकर ये बेदारी पैदा करें कि बहुत कुछ काम पब्लिक खुद कर सकती है, आपस में मिलजुल के कर सकती है। और अगर पब्लिक आपस में मिलजुल के काम कर सकती है तो उसके बाद सरकार से डिमांड करना बहुत आसान हो जाता है। सरकार की अपनी मजबूरियां हैं, ठीक है, सब कहते हैं अफसरशाही अफसरशाही उसका एक हिस्सा है, मगर मजबूरियां भी हैं। अगर पब्लिक समर्थन करती है तो वो मजबूरियां बहुत कम हो जाती हैं, और साथ साथ पब्लिक को खुद ही अंदाज होता है कि काम कैसा हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। फिर उसके बाद आपको सिर्फ किसी टीवी चैनल पे नहीं देखना है, किसी अखबार में नहीं पढ़ना है, मुझे ज्यादा नहीं कहना चाहिए, निर्मल जी बैठी हुई है मगर ये काम समर्थन के साथ हो सकता है। तो आखिर में मुझे सिर्फ यही कहना है कि अफसोस ये कि इतनी सुंदर जगह में चंद घंटों के लिए आया हूँ, मगर मैंने वादा किया है कि मैं आऊँगा, दोबारा आऊँगा, समय निकाल के आऊँगा। मगर यहाँ आके मुझे बड़ी खुशी हुई कि ऐसा काम हो रहा है और सही तरीके से हो रहा है, और जो ज़रूरतें हैं उनको तराजू में रख सेवा भी हो रही है, शिक्षा भी हो रही है, परिवर्तन की भी बात हो रही है, सब कुछ साथ हो रहा है। तो एनवायरनमेंट अपनी जगह पे है, एजुकेशन अपनी जगह पे है, सर्विस अपनी जगह पे है, सब साथ मिलके जब गाड़ी आप आगे बढ़ाएंगे तो बहुत अच्छी चलेगी। आप इसको चलाते रहिए। धन्यवाद। भारत के माननीय उपराष्ट्रपति श्री हामिद अंसारी जी, महामहिम राज्यपाल श्रीमती मार्गरेट आल्वा जी, माननीय मंत्री जी श्री भगत जी एवं उपस्थित समस्त अतिथिगण, द्वितीय बी डी पांडे स्मृति व्याख्यान देने के लिए मैं माननीय उपराष्ट्रपति जी का किन शब्दों में धन्यवाद दूं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आपने अल्मोड़ा हमारी संस्था में आने का कष्ट किया, यहाँ आना सहज या सरल नहीं है, आपकी उपस्थिति में हम सभी प्रसन्न और उत्साहित हैं। आपके विचारों से यहाँ उपस्थित लोगों को निश्चय ही बहुत लाभ हुआ है, और
प्रेरणा मिली है। आपको बहुत बहुत धन्यवाद महामहिम राज्यपाल उत्तराखंड, आपको भी बहुत धन्यवाद। आपकी गरिमाई पर उपस्थिति से इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ी है और हम सब आपके भाषण से प्रेरित हुए हैं। हम माननीय मंत्री जी उत्तराखंड के भी धन्यवाद देते हैं। हमारी संस्था एक स्वैच्छिक संस्था है, एक एनजीओ है। राजनीति, सरकारी विभाग, उद्योग इत्यादि तो समझ में आ जाती है, परंतु इस प्रकार के काम को जो स्वैच्छिक व शैक्षिक हैं समझना शायद जरा कठिन है। हम कई काम कर रहे हैं, जैसे आप भी ने भी कहा, स्कूलों में पर्यावरण शिक्षा का पाठ्यक्रम का विकास, बालवाड़ियां, संध्या केंद्र, किशोरी शिक्षण, महिलाओं को संगठित करना, इन कामों को करने के लिए कुछ साधन की भी आवश्यकता होती है। शुरुआत में वर्षों में संस्थान को भारत सरकार के शिक्षा विभाग और राज्य सरकार के से वित्तीय सहायता मिली, इनके प्रति हम आभारी हैं। वर्तमान में सर दौलाजी टाटा ट्रस्ट और राजेश्वर सुशीला दयाल चैरिटेबल ट्रस्ट से संस्थान को वित्तीय सहायता मिल रही है। हमारा सौभाग्य है कि उनके प्रतिनिधि यहाँ उपस्थित हैं, हम आपके प्रति भी बहुत आभारी हैं। जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और जिनके विचारों और कठिन परिश्रम से यह सब संभव हुआ है, उन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। आज के इस आयोजन में राज्य सरकार, जिला प्रशासन, नगरपालिका परिषद, विभिन्न सुरक्षा एजेंसियां तथा हमारे कार्यकर्ताओं ने बहुत परिश्रम किया है। सबका नाम लेना संभव नहीं है, लेकिन सभी सहयोगियों को मैं हार्दिक धन्यवाद देता हूँ। यह कार्यक्रम स्वर्गीय बीडी पांडे जी की स्मृति में आयोजित हो रहा है, अतः अपने परिवार के सभी सदस्यों की ओर से मैं आप सबको हार्दिक धन्यवाद देता हूँ। अल्मोड़ा जैसे दूर दराज के शहर को विशिष्ट व्यक्तियों का आगमन गौरव और हर्ष के क्षण देता है। आशा है यहाँ उपस्थित लोगों के लिए आज का यह समारोह भी एक सुखद याद रहेगी। अंत में एक बार पुनः मैं माननीय उपराष्ट्रपति महोदय, महामहिम राज्यपाल और माननीय मंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ। जय गण मंगल गायक, जय हे भारत वासी।